एक हदीस याद आई बड़े ज़माने बाद। मेरे नबी फरमाएंगे, या अल्लाह मेरी उम्मत का हिसाब मेरे हवाले कर दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे क्यों? तो अर्ज़ करेंगे, या अल्लाह मैं चाहता हूँ इनका हिसाब मैं ले लूँ ताकि इनको शर्मिंदा ना होना पड़े। तो अल्लाह कहेंगे, अगर आप हिसाब लेंगे मेरे महबूब तो आपके सामने तो शर्मिंदा होंगे ये, तो मैं आपके हवाले भी नहीं करूँगा, मैं ख़ुद लूँगा और पर्दे में लूँगा। तो एक पर्दा हायल हो जाएगा, एक पर्दा आ जाएगा और उसके पीछे अल्लाह इस उम्मत का हिसाब लेगा, अच्छा या बुरा। पूरे मजमे को नहीं पता चलने देगा कि कौन अच्छा कौन बुरा।